एमपी न्यूज चैनल में हूँ आपके साथ दिव्यानी शर्मा। नीमच में आज यानी बुधवार को दोपहर में मौसम ने अचानक से करवट ली है। कुछ ही देर पहले से आसमान में काले बादलों ने डेरा जमाया था। इसके साथ ही मूसलाधार बारिश ने शहर को पूरी तरह भिगो दिया है। आसमान से बरसी तेज धार ने जहां लोगों को गर्मी और उमस से राहत दी है, तो वहीं किसानों के चेहरों पर भी बारिश की उम्मीद साफ नजर आ रही है। बता दें कि नीमच में इस वक्त जो है मूसलाधार बारिश का दौर जारी है। अचानक हुई तेज बारिश के बाद सड़कों पर पानी जो है बहता हुआ नजर आ रहा है और मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदल गया है। बता दें कि तेज बारिश के कारण जो है लोगों की आवाजाही भी प्रभावित हो रही है। वहीं लगातार बरस रहे बादलों को देखकर जो है किसानों को अच्छी बारिश की उम्मीद जगी है। बारिश का यह दौर अगर आगे भी ऐसा ही जारी रहता है तो नदी नालों और जलाशयों में पानी की आवक बढ़ने की संभावना है। अब ऐसे में जो है यह बारिश खेती और जल स्रोतों के लिए राहत लेकर आ सकती है। फिलहाल नीमच में तेज बारिश का दौर जारी है और आसमान पूरी तरह बादलों से घिरा हुआ है। लोगों की नजरें अब बारिश के अगले दौर पर टिकी है। देखें तस्वीरें।